हेलो एवरीवन, यू आर जस्ट वाचिंग द मेडिवर्ल्ड। आज हम जानेंगे डाबर हनी टच सिरप के बारे में। हनी टच सिरप कफ को ख़त्म करने के लिए काफ़ी अच्छी सिरप है। देखिए, मैं आपको हनी टच सिरप का पूरा रिव्यू देता हूँ। हनी टच सिरप, यह है हनी टच सिरप। इसमें लिखा हुआ है फास्ट रिलीफ नॉन ड्रॉसिव फार्मूला, मतलब यह जल्द से जल्द रिलीफ करती है और इससे आपको नींद भी नहीं आती है। देखिए, मैं अब आपको इसके बारे में और जानकारी दे देता हूँ। इसमें है हनी, तुलसी, मुलैठी, सुनैठी एंड बनावसा। देखिए, इसमें सारा कुछ लिखा हुआ है, आप यह पढ़ भी सकते हैं। हनी रिलीव्स कफ एंड थ्रोट इन्फेक्शन। जैसा कि आप जानते होंगे, हनी थ्रोट इन्फेक्शन के लिए काफ़ी इफेक्टिव है और खांसी को ख़त्म करने के लिए भी काफ़ी इफेक्टिव है। एंड तुलसी एंटीटोसिव है। मुलैठी सोर ट्रॉथ रिलीव्स। सुनैठी रिलीव्स फ्रॉम कफ, यह कफ को ख़त्म करने के लिए यूज की जाती है। बनावसा एक्सपेक्टोरेंट है। जैसा कि आपको इसके नाम से ही पता चल गया होगा, डाबर हनी टच, यह डाबर कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। हनी टच सिरप कफ के लिए काफ़ी सेफ और इफेक्टिव है। बहुत सारी कफ सिरप में अल्कोहल का यूज किया जाता है, लेकिन हनी टच सिरप आयुर्वेदिक सिरप है। इसमें किसी प्रकार का केमिकल और अल्कोहल का यूज नहीं किया जाता है। अब हम जानते हैं हनी टच सिरप की डोज के बारे में। बच्चों के लिए हनी टच सिरप को दिन में 3 से 4 बार 1 चम्मच लेना चाहिए और बड़ों को हनी टच सिरप को दिन में 3 से 4 बार 2-2 चम्मच लेना चाहिए। अगर आपको मेडिकल फील्ड से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट जरूर करें। मैं जल्द से जल्द आपको उस टॉपिक पर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दूंगा। स्टे हेल्थी, स्टे हैप्पी। स्वस्थ रहें, खुश रहें।